आपने तो झिंगुर की वो चिर चिर आवाज जरूर सुनी होगी, लेकिन क्या आप जानते हैं ये आवाज वो कैसे बनाता है? असल में झिंगुर अपनी एक पंख की नुकीली किनारी को दूसरी पंख की दांतेदार लाइन पर रगड़ता है। हर बार जब वो किनारी एक दांत से फिसलती है, क्लिक की आवाज निकलती है, और जब वो बहुत तेजी से रगड़ता है तो ये क्लिक मिलकर बन जाती है उसकी मशहूर चिर चिर धुन। उसके पंख उस आवाज को बाहर उछालते हैं ताकि उसकी मीठी धुन सीधी पहुंचे उसकी झिंगुरी के दिल तक।